हेलो गाइस, अगर आपको बहुत ही सर्दी खांसी जुकाम या आपके छोटे बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम है, गले में कफ जमे हो गए हैं, छाती में कफ जमा हो गया है, वो दवा से ठीक नहीं हो रहा है, तो आप होम रेमेडी से ठीक कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने लिया है लौंग, काली मिर्च, हल्दी पाउडर और ये है सेंधा नमक लिए हैं। एक छोटी सी कढ़ाई में इसे डालकर काली मिर्च और लौंग को सेक लेना है अच्छी तरह से। उसके बाद उसे मिक्सर जार में पीस लेना है। फिर एक बाउल में पिसे हुए काली मिर्च और लौंग ले लेना है। इसमें दो टीस्पून हमें हनी लेना है और एक थोड़े से चुटकी भर नमक और हल्दी पाउडर लेकर मिक्स करके इसे 3 से 4 बार पिलाना है दिन भर में। इससे कफ जरूर निकल जाएंगे। प्लीज़ ट्राई